समझ रहे हो? सबर करो। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। ये बाबूराव का स्टाइल है। तू ले क्या सीन है। अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूँ, मुझे बस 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 भोसड़ी का भाई रुक जा, भाई रुक जा। नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। बस